It's our privilege to have with us today the acclaimed Bengali writer Manoranjan Byapari ji and Arunava Sinha. For those who attended the morning session, he also talked about translation. He's also the translator of Manoranjan ji's latest book, There's Gunpowder in the Air, which you can find signed copies of in the bookshop here. Manoranjan Byapari was born in the mid-50s in Borishal, Bangladesh. His family migrated to West Bengal when he was three. They were first resettled in Bankura at the Shiromanipur refugee camp. Later, they were forced to shift to the Ghola Doltala refugee camp, 24 Parganas, and lived there till 1969. However, Byapari had to leave home at the age of 14 to do odd jobs. At age 24, he came into contact with the Naxals and with the famous labor activist Shankar Gohan Niyogi, who is the founder of the Chhattisgarh Mukti Morcha at the Dalli Rajhara mines. He was sent to jail during this time, where he taught himself to read and write. Later, while working as a rickshaw puller in Kolkata, Byapari had a chance meeting with Mahashweta Devi, who urged him to write for her journal Bartika. He has published 10 novels and over 50 short stories since. Until recently, he was working as a cook with the Helen Keller Institute for the Deaf and Blind in West Bengal. Arunava Sinha translates Bengali fiction and poetry into English. His recent and forthcoming translations include Kunal Basu's The Endgame, Bani Basu's Moom, Taslima Nasreen's Shameless, Ashok Mukhopadhyay's A Ballad of Remittent Fever, and Akhtar Uzzaman Elias's Khwabnama. Thank you so much, both of you. Thank you, Manoranjan ji, aane ke liye. Thank you. Over to you. Thank you. So, some quick questions about what language to do our session in. Is everybody comfortable with Hindi? So, Manoranjan is good with Hindi, he is good with Bangla, okay. Or the other alternative is that he speaks in Bangla or Hindi and I can interpret as we go along. What would you prefer? Hindi and then interpretation? Okay, as and when necessary. All right, we'll do that. My Hindi is hopeless, by the way, just to let you know. So, that's fine. The other thing is, how familiar are you with his life? Otherwise, because his life is very exciting. If you're not, then I'm going to start by asking him to talk about his own life. We'll start there? All right. Manoranjan da, apna jibon niye shuru koru. Ekhane onekei jane na. Abhi abhi, Arunav dada ne angreji mein kya bola, hum to samjhe nahi. Sab kuch samjhe aap, aap jo bas dikhate hain ki samajh nahi pa rahe. Bolunga to aap log ko samajh नहीं मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ लेकिन वो आप समझेंगे नहीं सिर्फ मैं बोल सकता हूँ तो हिंदी में बोलूं मैं सबसे पहले आप सबसे एक बार अति विनम्रता के साथ पूछना चाहता हूँ सचमुच सब हमारे को सुनने के लिए आए हैं नहीं वो कोई कसम बसम खाने की जरूरत नहीं आप सिर्फ बोल देने से क्योंकि वो जो गीता वीता कुरान वुरान बाइबल वाइबल छो करके जो लोग बोलते हैं ना वो ज्यादातर झूठ निकलता है तो इसके लिए सिर्फ आप बोल दिए होता है क्या हम लोग जो देखते हैं हम देख नहीं पाते जो दिखना चाहिए हमको वो हम देख नहीं पाते जो हमको दिखाया जाता है वो हम देखते हैं ज्यादातर हमको एक गलती हो ही जाता है एक बार क्या हुआ थोड़ा दादाजी का प्रश्न में जाने के लिए थोड़ा आप लोगों से थोड़ा मेल मिलाप दोस्ती थोड़ा बढ़ा दो एक कलकत्ता यूनिवर्सिटी जादवपुर यूनिवर्सिटी एक बहुत बड़ा सेमिनार था पढ़े लिखे लोग बहुत जमा हुए हम तो सोचे कि हम अंगोसा वाले हमारे को सुनने के लिए पढ़े लिखे लोग विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इतने लोग आए हमारे को सुनने के लिए हम तो बड़ी खुशी हुई तो हर कार्यक्रम पहले थोड़ा गाना वाना होता है अब हमारे उन कार्यक्रम की पहले गाना गाने के लिए कौन आ गया कबीर सुमन जानते हैं ना नाम आप सब जानते हैं बहुत बंगाल के बहुत बड़े विख्यात संगीतकार है उन्होंने गाना वाना गाए हम तो इंतजार में बैठे इतने पढ़े लिखे के लोगों के सामने हम कुछ बोलेंगे लोग सुनेगा उन्हीं जादवपुर यूनिवर्सिटी जिनके सामने हम कभी रिक्शा चलाया करते थे जैसे कबीर सुमन जी मन से उतरे जैसे गेट के तरफ निकालने लगे तमाम भीड़ उनके पीछे हो लिए
सिर्फ हम मंच पर बैठे और संचालक और कोई नहीं। तो पता चला कि ये तो मेरे को सुनने के लिए नहीं आया। राणा भूतिया नाम का एक जगह में हम गए, हमने कहा भाई वो गाना वाला बाद में होगा, सबसे पहले मैं बोलूंगा। बोले ठीक है, आपको पहले बोलने का मौका दिया जाएगा, क्योंकि गाना सुनने के बाद तो सब भाग जाते हैं। बोले नहीं, आपको पहले मौका दिया जाएगा। अब जा रहे हैं वहां, नवनीता देव सिंह जी भी रहे हमारे, लोग बड़ी तमाम में आ रहे हैं, बच्चे बच्चे पकड़ करके और सब चटाई वटाई लेकर के, हजारों की तादाद में लोग। हम तो बड़े खुश हुए भाई, वो जो पढ़े लिखे लोग हमारे बात तो सुनने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन ये तो हमारे जैसे लोग हैं, गांव से आ रहे हैं, देहाती लोग हैं, ये तो मेरा बात जरूर सुनेगा। मैं बड़ा खुश हुए, मंच पर हमने उठा, सबसे पहले मेरे को बोलने का मौका दिया गया। अभी हर सेमिनार वगैरह में एक कवि, एक लेखक, उनसे शुरुआत किया जाता है, वो एक परंपरा सा बन गया है। तो बहुत भीड़, बहुत लोग, हम बहुत खुश, इनके सामने हम अपने बात रखेंगे। तो जैसे हम मंच पे कुछ बोलने के लिए खड़ा हो गए, तो वो संचालक जो है उन्होंने कहा कि देखिए आपको इज्जत से यहाँ लाया गया, थोड़ा बहुत पैसा भी दिया जाएगा, छोटे से जो कुछ बोलना चाहिए जल्दी जल्दी बोल करके निकलिए, क्योंकि ये सब जो लोग जो है वो साथीपाल का डांस देखने के लिए आया है, आप ज़्यादा लंबा खींचोगे तो ये ईटा पत्थर फेंकना शुरू कर देगा। तब हमको समझ में आया कि अच्छा ये जो लोग आए ये हमारे सुनने नहीं, साथीपाल का डांस देखने के लिए। तो इसके लिए हम थोड़ा आप लोग से पूछ के लिए कि सचमुच आप हमारे को सुनने आए हैं तो क्या, तो आप लोगों ने जब बोला तो मान लीजिए कि हाँ आप लोग झूठ नहीं बोलेंगे। मेरा बात क्या बोलूं, आप सब तो इतना पत्रिका में इतने बाहर निकल गए, टीवी वगैरह में, यूट्यूब में, पूर्वी पाकिस्तान अभी तो बता ही चुके सब तमाम बात, ये देश विभाजन के कारण हमको इस पर आना पड़ा। रिफ्यूजी कैंप में हम लोग को रहने के लिए मजबूर होना पड़ा। अब ये जो डिटेंशन कैंप वाला एक चारों तरफ, वो रिफ्यूजी कैंप वो डिटेंशन कैंप से कम नहीं था, बल्कि थोड़ा ज्यादा ही था। 6 साल तक वहां हम लोग को रख दिया। सोच रहा था सरकार कि इनको इतना सताया जाए वो जहां से आए फिर वहीं वापस जाने के लिए मजबूर हो जाए, लेकिन हम लोग तो अब हम क्या जाने, ये देश विभाजन का समय हमसे कोई नहीं पूछा कि तुम देश विभाजन चाहते हो या नहीं, वो लोग अपने मन में कर दिया। हम मंगल ग्रह से नहीं आए, या तो पाकिस्तान, या तो बांग्लादेश, या तो इंडिया, कहीं का तो हम है, लेकिन आज हम ये साबित नहीं कर पा रहे कि हम कहां के आए। बांग्लादेश बोल रहा हमारे देश वहां कोई भी नहीं गया, ये बोल रहा कि तुम भारत का नागरिक नहीं हो क्योंकि तुम्हारे पास 70 साल पुराना कागज नहीं है। तो हम कहां से आए और कहां जाएंगे, आप लोग बैठ के थोड़ा तय कर दो। उस पर हम जाए तो हमारे को बोला जाएगा काफिर, मालाउ, विधर्मी, हिंदू। और हिंदू वो ऐसा चीज है, इंसान नहीं, वो चीज है जिसको मार भी दिया जाए तो कोई क्या एक नाम है अल्लाह वल्लाह, ऐसा क्या एक नाम है, वो कहाँ ऊपर में कहाँ रहता है, हम उनसे कभी मिले नहीं, वो कहाँ रहता है ऊपर में, दादा लोग हमको हवाई जहाज बहुत ही चढ़ाए लेकिन वहाँ तक नहीं पहुँच पाए। कोई बोल रहा था कि हवाई जहाज अगर नीचे कभी गिर जाए तब उनसे, लेकिन गिरता भी नहीं। हमने भी सुना, हमारे बीबी को हम कल भी बोल के आए कि देखो हवाई जहाज का अगर एक्सीडेंट होता जाए ना तो 20 लाख रुपया बीमा के तौर पर मिल जाता है, तो तुम वो भगवान का विश्वास करते हैं थोड़ा, हम उतना भगवान मानते नहीं है। हमने कहा उनसे तुम जिंदगी भर तुम्हारे लिए तो कुछ नहीं कर पाया, तो कम से कम हवाई जहाज के लिए तो 20 लाख तो तुमको पक्का, तो भी नहीं गिरा, फिर मैं आ गया। तो वो देश में हम जाएंगे तो हमारे परिचय ये है कि हमको मार भी दे अल्लाह खुश होता, और यहाँ आएंगे तो हम बंगाल बोहिरा का तो शरणार्थी रिफ्यूजी,
हमारे को सरकारी ओर से दंडकारण भेजने के लिए बोला गया कि वहीं तुमको जाना पड़ेगा। दंडकारण एक ऐसा जगह है जहाँ आदिवासी लोग रहते हैं, मुड़िया लोग रहते हैं, गोंड लोग रहते हैं। आधुनिक जो शिक्षा जोगाजोग जो व्यवस्था है वो कुछ नहीं, वो तो 70-50 साल अभी भी जाके देखेंगे तो वहाँ सड़क पानी कुछ नहीं है, तो 50 साल पहले भी क्या था वो जगह। तो लोग हमारे लोग डर गए क्योंकि रामायण में दंडकारण के बारे में बड़ा भयंकर भयंकर सब बात लिखा हुआ है। इस बीच में थोड़ा सा एक बात और बोल दूं, जो कहानी थोड़ी देर पहले मैंने बोल के है फिर अभी बता दूं ताकि आप लोग को समझने में थोड़ा परेशानी ना हो। एक बार उत्सव तो दीदी हमारे ऐसे ही कौन सा अपने अपने जीवन की कहानी सुना रहे आप, सुनते रहिए समझ में आ जाएगा। आप सवाल भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं, कोई चीज आपको समझ में आ, हमारे तो काम है आप, हमारे हम आए आपसे कुछ बोलने के लिए और इस तरह बोलूंगा कि कल भी आपको बुलाना पड़े, आज ही आपको हम जाने नहीं देंगे। हमारे साथ जो भी जुड़ा कोई जाने प्रयास तक कहीं भी गए लेकिन हमसे जुड़ा रहा, आपको भी जोर चढ़ देंगे, आप जा नहीं पाएंगे कभी। तो उत्सव तो दीदी ऐसी एक सेमिनार में हमारे श्रोताओं मेरे उन्होंने कहा कि तुम्हारा इतना दुखी जिंदगी तो तुम इसे हंस हंस के कैसे बात करते हो। हमने कहा दीदी आप लोग तो गाना गाते हो कि तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो क्या कमाई छुपा रहे हो, तो हमारा तो दुखी जिंदगी है और ये दुख का बात थोड़ा हंस हंस के बोल दूं तो लोगों लोग दुखी नहीं होगा सिर्फ सुन पाएगा, इसलिए मैं थोड़ा हंसा रहा हूँ अपने को, सीरियस बात बड़ा हल्के चावल से। अब ये जो जिंदगी हमारे पिताजी दर्शन करने जाने के लिए तैयार नहीं हुए, उसके बाद हम लोग को सरकारी ओर से सब सहायता बंद कर दिया गया, हमारे पास ना तो खाने का कुछ था ना रहने का जगह था, कुछ नहीं था। आप क्या करते हैं उन छोटी सी उम्र में, जिस उम्र में आप स्कूल जाया करते हैं उस उम्र में हमको गैया बैला चराने के लिए जाना पड़ा। थोड़ी सी बड़े हुए उसके बाद एक चाय दुकान में चाय बनाने लगे, चाय बेचने लगे, सब डर रहा नहीं सब चाय वाले खतरनाक नहीं होता, सब चाय वाले चांद पे भी नहीं जा पाता, उन चाय वाले जा पाता जिनके ऊपर में महात्मा का आशीर्वाद होता है। मेरे ऊपर कोई महात्मा का आशीर्वाद था नहीं, रिक्शा चलाए मजदूरी वजदूरी वगैरह किए, लेकिन इस जुबान से हम दुखी थे और जो व्यवहार चारों तरफ से हमारे ऊपर मिल रहा था उससे हम नाराज थे और वो नाराजी धीरे धीरे उस समय बदलने लगे थे। हर आदमी एक तरह तो नहीं होता है, अभी अभी ये सब बात बोल के आया कि हमारे अंदर में हमारे जीवन में है कि हम हमको किसी से प्यार दिया तो हम उस प्यार को जिंदगी भर लौटाते रहेंगे, और दुश्मनी दिया कोई तो वो भी हम कभी ना कभी मौका मिले से शुद्ध उसके साथ दे देंगे, लौटा देंगे, छोड़ेंगे नहीं, उन्हें गाली है हम गाली हम देंगे नहीं, आप लोग दे लीजिएगा वो बीवी का जो भाई होते हैं ना वो गाली दिए वो उन भाई को हम छोड़ेंगे नहीं, ये गुस्से के चलते हमको जेल जाना पड़ा। जेल एक महान व्यक्ति, अभी उसके नाम नहीं लूंगा, उसके नाम लेने से माल बिगड़ गया, उन्होंने कहा कि जेल है दुनिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय, जेल में जो सीखने को मिलता है वो कहीं पर भी सीखने को मिलता नहीं है। उन जेल में एक बुजुर्ग से मेरा मुलाकात हो गया था, उन्होंने कहा बेटा जो
बाहर अंदर को कोई वकील वकील खड़ा कर सकने वाला कोई है? हमने कहा नहीं। तो बोले तब तो पुलिस वाले तेरे को लंबे समय तक सता दे सड़ा देगा जेल में। अभी कानून क्या होता है मालूम आपको? कानून होता है जैसे अकबर ने अनारकली को बैठा दिया और चारों तरफ दीवार चुनवा दिया था, कानून ऐसा है आपको पुलिस वाले पकड़ के लिया और चारों तरफ भी वो अपने कानूनी जो एक दीवार वो खड़ा करता जाएगा। आप अगर बोगी कर सकते हो तो वो बोगी लगा के ना उन दीवार में थोड़ा थोड़ा धक्का लगा देगा, एक छेद करके रख देगा, बाद में वहीं से फोड़ फाड़ के तोड़ करके आपको बाहर निकाल देगा। अगर आप बोगी ना दे सकते हो तो पुलिस वाले इस तरह केस आपको बना देगा, आपको फांसी भी हो सकता है। सच मानिए धनंजय नाम का जो बंगाल का जो फांसी में लटका दिया गया, जिनको जिनके ऊपर मेरे उपन्यास है अमानुषिक, जो उपन्यास अभी अमेजोन की ओर से छपने जा रहा है, थोड़ी दिन में आ जाएगा वो पुस्तक, वो बेचारा बेगुनाह था, बेकसूर था, सिर्फ उनका अपराध ही था वो गरीब था, इसके लिए उसको फांसी में लटकना। हमारे देश में एक कानून है मतलब था पहले कि कोई आसामी को कोई मुलजिम को 2 साल तक फांसी का ऑर्डर हो गया और 2 साल तक उसको फांसी में ना लटका दिया जाए तो मानवीयता के आधार पर उसको माफी कर दिया जाता है, उम्र कैद कर दिया जाता है। ये पहले था कानून, क्योंकि जिनका फांसी का साजा हो गया राष्ट्रपति द्वारा भी उनको माफी मिला नहीं, वो तो हर रोज मरता है। जैसे सिपाही का बूट का आवाज उनके सेल के सामने होने लगता है, और वो सेल भी कैसा है, 5 फुट चौड़ाई होता है, 8 फुट लंबाई, अंधेरा, एक खिड़की होता है इतना सा छोटा रोशनी आने के लिए और लोहे का दरवाजा। तो जो आदमी को वहां उस सेल में 2 साल बिताना पड़ा और हर रोज मौत का खौफ लेकर के वो मर गया, उसको हार मारना पिता है तो मारते नहीं है। लेकिन धनंजय का बाप ऐसा नहीं हुआ था, वो 14 साल तक जेल में बिताए, जबकि 8 साल तक वो फांसी का साजा सर पे लिए, फिर भी उसको लटका दिया गया। उसको ऊपर में हमारा उपन्यास है अमानसिक, अभी थोड़े दिन के अंदर आ जाएगा, आप लोग पढ़िएगा। वो जब जेल में हम गए तो हम बड़ी रो रहे थे, जेल गया और रोया नहीं, हालांकि किसी लड़की को शादी हो जाए और मायके छोड़ के ससुराल जाना पड़े, हो सकता है वो रोएगा नहीं, और रोएगा भी तो अंदर अंदर हंसेगा भी, लेकिन जेल ऐसा जगह है जहां जाएगा तो हर कोई वाक से आंसू टपक जाएगा। मैं रो रहा था, तो जेल में जो है रोना गुनाह है, हर जगह हर चीज गुनाह नहीं होता, कोई कोई जगह रोएंगे आप तो लोग आएगा आपको हमदर्दी जताएगा, और कोई कोई जगह ऐसा है आप रोएंगे तो लोग पीटना शुरू कर देगा। जेल ऐसा जगह है, क्यों क्यों बेटा तू आ जाया और घर के लोगों के लिए आज आके ही रोना चालू, और हम जो सर 10 साल तक पड़े हैं हमारे घर के लोगों को देख नहीं पा रहे, तू रो रहा है देख के तो फिर मेरे को रोना आएगा, तो तू जो मेरे को रुलाया इसके लिए तू अपराधी है और इसके लिए मैं तेरे को पीटूंगा, तो पीटना चालू कर देगा। तो वो बुजुर्ग लोगों ने बुजुर्ग जो है उन्होंने कहा मत, और अंत में उन्होंने हमको कहा कि लंबे समय तक तेरे को जेल में गुजरना है, इस समय को तू मांगा, जेल तेरे लिए बहुत सुखी जीवन है, क्यों क्योंकि बाहर में तेरे को खाना नहीं मिल रहा था, अंदर में खाना मिलता है 3 टाइम कम मिले बाकी मिलता तो है, यहाँ थोड़ा बीमारी हो जाएगा तो थोड़ा बहुत दवा तो तेरे को मिले, बाहर में तो मिलता नहीं, बाहर में रहने के लिए तेरे पास घर नहीं है, बारिश आता है तो भीग जाता है, ठंड में तकलीफ होता है, यहाँ तो तेरे पास पक्का मकान है और समय ही समय, इन समय को तू मत गवा, लिखाई पड़ी।
एक बात उन्होंने कहा था, आप सबको भी बता दूं। अच्छा एक बात और, मतलब बात के आगे और एक बात, आप सब पढ़े लिखे लोग हैं, पढ़े लिखे लोगों के पास आप जाएंगे तो पुस्तक में किताबों में क्या क्या लिखा है वो आपको पढ़ के बहुत अच्छे तरीके से सिखा देगा जो आप सीख पाएंगे। और मैं तो पढ़े लिखे हूं नहीं, जीवन से सिखाऊ जो कुछ भी, तो मैं जो कुछ आपको बताऊंगा हो सकता है कि आपका वो जीवन का काम आए। उस व्यक्ति ने एक बात हमको बोला था नहीं मतलब दिखाया भी था, बात दिखाया था, बात को दिखा भी जाता है, उन्होंने दिखाया, खिड़की से हमको बुलाया, बोले बाहर की तरफ झांक देख कुछ दिखता है, हमने बाहर की तरफ झांका कुछ दिखता नहीं कुछ नहीं दिखता, कुछ नहीं दिखता, जेल, उसके बाद बड़ा से रास्ता, उसके उस बाजू नेशनल लाइब्रेरी के कारण से छोटा से बड़ का पौधा, इतना बोलो दिखता है तेरे बड़ का पौधा, हमने हाँ दिखता तो है, वो वहां जिंदा कैसा है, वहां खाद नहीं है, पानी नहीं है, मिट्टी नहीं है, कुछ नहीं है, फिर भी वो जिंदा कैसा है, वो जिंदा इसलिए है क्योंकि वो जीना चाहता है, और जो जीना चाहता है उसको मारने की क्षमता किसी में ही नहीं है। जीना कई तरह का होता है, एक कछुआ रहा अलीपुर चिड़ियाघर में 350 साल तक वो जिंदा रहा, वो 350 साल तक जिंदा रहा लेकिन उसके बारे में कोई नहीं जानता है। स्वामी विवेकानंद 39 साल तक जिया, आज भी मर रहे, वो मरना नहीं चाह रहे। तो आपको तय करना है आप कछुआ जिंदगी जियोगे या स्वामी विवेकानंद की जिंदगी जियोगे 39 साल का। अच्छा इस समय और एक घटना हुआ, जेल का जो अस्पताल है, अस्पताल के सामने तालाब है, हम उस समय अच्छी खासा जेल में एक नौकरी किया कर रहे थे, उन नौकरी का नाम है फालतू, जेल में एक पोस्ट है, जेल में फालतू को उसको क्या करते हैं, वो जो पॉलिटिकल प्रिजनर उनके लिए दूध वो लाते हैं अस्पताल से, चाय बना के लाते हैं, तो उसके लिए उसको बीड़ी मिलता है आपको और थोड़ा खाना ज्यादा मिलता है, तो वही हम काम किया करते थे। तो अस्पताल में गए हम दूध लाने के लिए, तो एक लड़का 20-22 साल उम्र है, उन्होंने अस्पताल का वो तालाब में कपड़ा धो रहा था, हमने उनको देखा ये लड़का यहाँ कैसे, अगर सेल में बंद पड़ा होता पॉलिटिकल विजनर होता, क्योंकि इनके जैसे बहुत से लड़के बंद पड़े हैं जिनके चार सेल को लेकर हमने हमारे ये बातासे बड़ा बंद गनपाउडर इंडिया ये पुस्तक भी हमने लिखा, लेकिन यहाँ ये कैसे है, अस्पताल का यदि पेशेंट होता तो बेड में पड़ा रहता और बाजू में पगला सेल है, हो सकता है ये पागल, लेकिन पागल होगा तो इसका चेहरा तो पागल जैसा कुछ दिखता ही नहीं है, ये क्या है। तो हमने जाकर के लंबा खींच रहा नहीं, कुछ लेना पड़ता है, एक बार गया था हम एक जगह बोलने के लिए, तो थोड़ी देर बाद में पता चला एक छोटी सी बच्चा आकर के हमारे काम से पकड़ के खींच रहा, चाचा जी खाने चलो, बोले अरे बेटा अभी तो हम खा के आए, बोले नहीं वो दोपहर वाला खाना खाया अभी ये रात वाला, तो खींचने के पहले हमने बड़ा खींच दिया, तो कहाँ से चार खाना चला गया पता ही नहीं, आप लोग भी खींच दीजिएगा यदि लंबा लगे। इसके बाद क्या हुआ, उसको हमको बोलने के लिए हम थोड़ा हिचकिचा रहे थे कि कैसे बोलूं जेल तू काहे को है, फिर भी हम जाकर के उनसे मैंने तू पागल है क्या कैसे बोलूं, तो उनको जाकर के हमने कहा कि आप जेल में क्यों, तो बोले माँ ने पकड़वा दिया, माँ बच्चे को इमरजेंसी का समय
बच्चे अगर जेल में रहे तो माँ का आँख से नींद चला जाता है, क्योंकि हर रोज वहाँ डांडा चलता है, गोली चलता है, मोर मंडराता है, हर एक का सर पे। माँ ने भेज दिया बच्चे को, ये क्या माँ है? फिर हमने पूछा क्यों भेज दिया, बोला हम थोड़ा पागल जैसा हो गया था। पागल जैसा हो गया था तो तुम पागल हो गया था तुम ये समझ सकते हो? बोले जब हम समझ सकते हैं कि हम पागल हैं तब हम अच्छे हैं, और जब हम समझ नहीं सकते तब हम पागल हैं। क्यों तुम पागल हो गए थे? उन्होंने कहा एक पुस्तक पढ़ करके। कौन सा पुस्तक? शरद चंद्र का चरित्र। आपने पढ़ा? लगता है पागल जैसे भी। लेकिन हमने पाप पढ़ा, बाद में पागल नहीं हुआ। उसके पीछे भी मैंने उस पुस्तक का कैरेक्टर उसे आपने को कोई जोड़ लेगा तब उसके ब्रेन में इतना हैरिंग होगा। लेकिन हम तो उस जीवन चाहते थे नहीं, इसके लिए हमको हम नहीं पागल हुए। तो आके उन गुरु जी को हमने कहा कि गुरु जी एक लड़के को देखा पुस्तक पढ़ के पागल हो गया, कैसा पुस्तक में क्या ऐसा है कि पागल हो जाए? मूर्ख तू क्या जानता है पुस्तक में क्या है? कब से तेरे को बोल रहा हूँ कि पढ़ाई कैसी, तो तू सीखेगा नहीं, तू सीखेगा नहीं तो पुस्तक में क्या है तू समझेगा कैसे? ये जो नक्सलाइट लोग जेल में बंद पड़े हैं क्यों? पागल है। और पागल कैसे हुआ मालूम? एक रेड बुक नाम का पुस्तक पढ़ कर। इन भारत राष्ट्र जो है इसका कितना ताकत है उसको मालूम है? एक मशीन गन कितना हानि पहुंचा सकता है? एक प्लेन बम बम फेंक के कितना है उसको मालूम है? किससे लड़ने जा रहा है? चार हाथ गोले और एक पाइप दो पाइप लेके, तो पागल नहीं तो क्या है? और इन पागल हो गया ये वही पुस्तक के कारण। तू तो पढ़ेगा नहीं तो तू कैसे जानेगा? तब हमने कहा नहीं लेगा ये पढ़ी सीखूंगा, सीखूंगा तो कैसे सीखूंगा? जेल में तो हम तो अंडर टाइम भी जाना रहे, अगर सजा तो होते तो हम कागजात मंगा सकते, हमारे पास तो पैसे भी नहीं है। और हम तब उनको कहा कि कैसे सीखेंगे, सीखना चाहे तो? उन्होंने कहा कुछ नहीं चाहिए, इच्छा, सिर्फ इच्छा की जरूरत है, अगर इच्छा होगा सब चीज जुगाड़ हो जाएगा। हमने कहा इच्छा किया सिखाया। उन्होंने दातुन दैब का एक लाठी का टुकड़ा तोड़ के लाए, जेल का उनको दिखाए, ये तेरा स्लेट है, ये तेरा पेंसिल है और मैं तेरा चिता चाकता पुस्तक हूँ, चल ली। उन्होंने अक्षर बना दिया, उस पर लाठी फेरे, फिरते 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 इतना आसान थोड़ी ना है। बीच में और क्या हुआ? जब आप पढ़ने सीखे, फिर लिखना शुरू किया, और वहाँ से पुस्तक तक कैसे पहुँचे? जब पहले पुस्तक लिखे आपने तो जो कहानी आपने सुनाई कुछ देर पहले वो भी बता दीजिए, और फिर बढ़ते बढ़ते कैसे यहाँ तक पहुँचे? हम भी मान के चल रहे थे 50 साल भी जाना हुआ, लेकिन अभी अभी पिताजी का ये जो कागजात ढूंढने का चक्कर में कागजात आपको पिताजी का पुराना कागज मिला तो उसमें देखा नहीं, वो हमारा उम्र कम। तो पहले हम बताया करते थे जेल में हम 24 साल में अक्षर ज्ञान प्राप्त किए, लेकिन वो 24 नहीं हुआ, पिताजी वाला कागज माने तो 22 होगा। और पिताजी उनको माने तो क्योंकि मेरे जो है सरनेम जो है PAPARI, उनको उन कागज में लिखा है PAPARY। अभी वो मेरे पिताजी है या नहीं है ये साबित करना मेरे असामीस यही कागज गड़बड़ी के कारण 19 लाख अभी पड़े हैं। अब ये मुश्किल है कि ये भी क्या मुश्किल है एक तो प्रश्न यही एतो दिन एतो पथ चले এসে अक्षर ज्ञान प्राप्त कर लिए थे, उसमें एक पुस्तक पढ़ने का लायक क्षमता हमारे में आ गया था और पढ़ भी लिया था। निशिकुटुंब नाम का एक पुस्तक मौजूद हो गया। अब जेल से जब बाहर आए, आप लोगों ने हर कोई स्कूटर या मोटरबाइक चलाते होंगे,
नहीं कार ड्राइविंग तो जानते होंगे, मोबाइल तो चलाते होंगे। जब कोई लोग को किसी ने नया नया मोबाइल चलाना सीख ले, नया नया स्कूटर चलाना सीख ले, वो तीन बार चलाता है। हमने भी जब पढ़ाई सीखा तो हमारे को तो अंधा था, हमारे को रोशनी मिल गया। हम तीन बार पढ़ते थे, एक पुस्तक हम हाथ में लिए तो अफ्रीका का गान अरण्य में क्या है हम यही बैठ के जान जाते थे। चांद में क्या है, आकाश में क्या है, हिमालय का सबसे ऊंची चोटी में क्या है, हम यही बैठ के जान रहे थे। कैसे? पुस्तक के माध्यम से। तो इतने साल ऐसा लग गया पुस्तक पढ़ी रहे थे, पढ़े जो भी मिले हम सामने, खाना पीना बंद, नहाना बंद, पढ़ रहे थे और रिक्शा चलाया करते थे, क्योंकि जेल में तो सुखी जिंदगी हमारा जो था वो तो ज्यादा दिन तक हमारे। अभी हमारे एक उपन्यास और भी आ रहा है, दादाजी उन्हीं को ट्रांसलेट कर रहे हैं, छेड़ा छेड़ा जीवन। वो एक लड़का जो है वो माँ की गोद में बैठ के जेल में जाता है और जेल में माँ डेथ हो जाता है, तो वो बच्चे को बाहर में कोई जो है उसको निकलने के लिए था नहीं, तो जब तक वो 18 साल उम्र नहीं होगा उसको तो छोड़ेगा नहीं। 18 साल होगा वो अपनी जिंदगी जिम्मेदारी को उठा सकता है, तभी उसको छोड़ेगा। तो जेल में वो रह गया और 18, 19, 20 भुला गया, कागज कहाँ घूम गया। उसके बाद बहुत सारे 23-24 साल जब हुआ तो एक पत्रकार जेल गया तो देखा कि बेकसूर एक बच्चे जो है जेल में मर रहा है, सर रहा, तो उन्होंने अगर मैं उन्होंने लिखा तो जेल वाले अब ये साहित्यकार आपने बहुत देखा होगा, मैं साहित्यकार नहीं हूं, मैं सत्रकार हूं। और साहित्यकार साहित्य का माध्यम से जो नांदनिक शोकर जो उसके हिंदी क्या होगा वो हमने जो एक निर्माण करते हैं हम वो नहीं कर पाते। हमारा लेखन रूढ़ है, क्रूर है, लेकिन उसमें सत्य है। और सत्य है इसलिए हाथोरा का सामने फूल कहां टिक पाएगा, तो हमारा हाथोरी चल जाता है तो फूल जो है वो पीछे हो जाता। हमारा हर कहानी में सत्य है, ऐसे किसी बच्चे को हमने जेल में देखा था। और जिन जितने कैरेक्टर उस पुस्तक में सबको हमने देखा, आपको पता भी लग जाएगा पढ़ते पढ़ते कि उसमें एक कैरेक्टर तो मैं भी हूं। अभी क्या हूं, चोर हूं, पकड़ा हूं या बोरा लेके कागज पीने वाला, वो आप तय कर लीजिएगा कौन, लेकिन एक मैं भी हूं। तो ये जो तो मेरे रिक्शा में एक सवारी थी और एक पुस्तक मैं पढ़ रहा था उसमें एक शब्द हमको मिला जीजी विषा। आपका हिंदी में यह शब्द जो है बहुत चलता है, बांग्ला में पहले कम चलता था, आजकल चल रहा मेरे वजह से और नया शब्द का भी प्रचलन हुआ बांग्ला में, लिखवाड़। खेलवाड़ तो आप लोगों ने सुना, लिखवाड़ सुना, जैसे खेलते खेलते कोई खिलवाड़ बन जाता है, ऐसे दिखते दिखते कोई लिखवाड़ बन जाता है। एक नया शब्द आया होगा मेरे का, तो हमने हमारे रिक्शा में सवाल उठे और उनको हमने पूछा कि उनको देख के लगा कि वो प्राध्यापिका है, बाजू में कॉलेज था वहीं से निकले थे, कि ये जी जी शब्द का अर्थ क्या है। वो चौंक गए, एक रिक्शा वाला इस तरह की एक शब्द का पूछ रहा है, कहाँ से मिला तेरे को, हमने कहा पुस्तक से, पढ़ाई लिखा के इतना दूर तेरे को, हम कहा हमारा पढ़ाई कुछ नहीं है, तो कैसे तू पुस्तक पढ़ लेता है, ऐसे ही हमने अपने सीखा। तो क्या क्या पुस्तक पढ़ा, तो 8-10 पुस्तक के नाम ले लिए जिसमें 4-5 उनका ही था, वो थे मास्टर, हमें क्या मालूम मास्टर। तब उन्होंने कहा जिस विषय का अर्थ है आप सब तो जानती हैं, फिर भी मैं बोलने के लिए बोल रहा हूं, जीने की तमन्ना, जीने की इच्छा। फिर उन्होंने कहा मेरे एक पत्रिका निकलता है, पत्रिका नाम
उसमें तो लिखा था तेरे जीवन का था, तो हमने तब तक कुछ नहीं लिखा था। फिर हमने कहा ठीक है, प्रयास करूंगा, अगर हो सके तो मैं जरूर लिखूंगा। तो एक लेख हमने तैयार किया महीना दिन के प्रयास में, उसके बाद में उनकी वर्तिका में वो लेख छप गया, और जब छप गया तो लोगों को विश्वास नहीं हुआ कि एक अनपढ़ लोग द्वारा लिखा गया। तो बाजू में जादवपुर यूनिवर्सिटी है, वहाँ से प्राध्यापक लोग जो है, छात्र लोग जो है, वो हमको देखने को आते थे। देखने को मतलब वो परीक्षा करने को आते थे, सवाल करते थे हमको, सचमुच हमने ही लिखा या किसी और के लेकर अपने नाम भी छाप दिया। तब उन्होंने उस समय ढेर सारी पत्रिका निकला करता था, क्योंकि वामपंथी लोग जो है उस समय तादाद में कुछ ज्यादा थे देश में, अभी कम है। तो उन्होंने फिर कहने लगा ठीक है मेरे पत्रिका के लिए भी एक लेख दे दे। अब हम लिखते गए लिखते गए लिखते गए, अब तक इन्होंने थोड़ी देर पहले बताया और दादा को हमने बताया कि गलत था, 10 नवेल नहीं, नवेल तो 15 है और कहानी तो 3-4 पुस्तक है। अभी अभी इस पुस्तक मेले में भी मेरे प्रबंध संकलन का भी एक पुस्तक निकला, तो कुल मिलाकर 17 पुस्तक मेरा है, और कुछ उसमें से कुछ तो अंग्रेजी में भी ट्रांसलेट हुआ, कुछ बड़े बड़े पुरस्कार को भी हकदार बना। अभी उनकी सवाल का जवाब यहां पहुंच के मेरे को कैसा लग रहा, मैं कुछ बोलना चाह रहा था लोगों को, मैं कुछ बोलना चाह रहा था, और इसी बात जब से मैं इन समाज के कारण दुखी हुए, इन समाज के ऊपर नाराज हुए, तब से बोल रहा हूं, लेकिन उस समय लोग मेरे बात सुनते थे नहीं, जिस तरह बोलने से वो सुन सके समझ सके उस तरह मैं बोलने का काबिल नहीं था। अब मैं जो बोल रहा हूं जिस ढंग से बोल रहा हूं वो सुन रहे समझ रहे, कुछ कुछ लोग जो है तर्क भी कर रहे लेकिन उनको उस बात को सुनना पड़ रहा, इसके लिए अच्छा लग रहा। आप लोगों ने कितने दूर कहां कलकत्ता का कुदिराबाद मैप भी ढूंढेंगे तो हमारे गांव का आपको मिलेगा नहीं, वहां से बुलाया इतने दूर, और आप सब पढ़े लिखे लोग, हम एक अनोचा वाले, हमारे बात तो सुन रहे हैं, अच्छा लग रहा है। ये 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 इसकी कहानी बताइए। ये जो देश है ना, हमारे देश है, पहले तो हमारे देश इसका तीन, एक देश के अंदर तीन देश है, एक है इंडिया, एक है भारत और एक है हिंदुस्तान, तीनों देश। ये हिंदुस्तान के निवासी लोग जो है वो नामावली गले में टांगता है, हालांकि नामावली गले में ना भी रहे तो मन के अंदर में कहीं ना कहीं वो है। टाई वाले लोग हैं इंडिया वाले, हर एक के गले में टाई जरूरी नहीं, अंदर में उसका टाई है। और हम है नामावली मजदूर किसान, 39 लाख लोग, 40 करोड़ लोग जो दिन में 36 रुपया नहीं कमा सकता, वो दलित है, वो दरिद्र है, वो किसान है, वो मजदूर है, हम उन्हीं की दुख दर्द आप सबके सामने बयां करने आए हैं, क्योंकि हम उन्हीं समाज में से हैं। इन मंच पे बैठा, ऐसे बड़े बड़े मंच पे आप सबके द्वारा हमको बैठाया जाता, और हमारे आजू बाजू में टाई वाले लोग बैठते हैं, लोग हमको भी टाई वाले ना समझ बैठे, इसलिए हम अपने घर में अनोचा रखते हैं भाई, हम मजदूर, हम किसान के लोग हैं, हम उन 40 करोड़ लोगों के पक्षधर हैं जिनको 36 रुपया दिन में उससे ज्यादा कमा नहीं पाते। अब एक बार सोच तो देखिए, ये जो देश 1% लोगों के हाथ में 71% संपद जमा हो गया, कुछ लोगों के पास एक रोटी खाने का, सिर्फ एक रोटी खाने का पैसा नहीं है, और कोई तो 1.5 लाख रुपया प्लेट का मशरूम का है ना,
ये जो व्यवस्था है इन व्यवस्था के खिलाफ एक जंग होना चाहिए, एक लड़ाई होना चाहिए। हम विश्वास करते हैं आज नहीं तो कल ये लड़ाई तो जरूर होगा। अभी वो कन्हैया कुमार जी ने एक कहानी बोला कि जंगल में आग लग गया और एक छोटी सी चिड़िया जो उसमें पानी लगा करके वो आग में डाल रहा, तो शेर देखा कहा अरे इतनी छोटी सी चोज में इतना पानी एक गया तेरे को इसमें क्या बुझेगा, तो चिड़िया ने कहा आग तो बुझेगा अच्छा नहीं तो कल, लेकिन जब इतिहास लिखा जाएगा तो तेरे को उसमें डाल दिया है, हम जानबूझ के दे देते हैं साले तेरे को आग जलाने वाले के पक्ष में गिना जाएगा और मेरे को बुझाने के पक्ष में। मैं जानता हूँ मैं छोटी सी चोच वाला चिड़िया, मैं इस समाज को बदल नहीं सकता, लेकिन मैं विश्वास करता हूँ एक दिन लोग उठ खड़ा हो जाएंगे और इन समाज को इंसान जीने के लायक जो समाज उसको बनाएंगे जरूर। उन विश्वास के साथ मैं लिखता हूँ, मैं बोलता हूँ, जेल जाता हूँ, जुलूस में चलता हूँ उसी विश्वास का। We'll take questions now. You can ask in any language. I can interpret for Manoranjan if needs be. Yes, okay. We'll start with you. Yeah. I'll ask in Bengali, but I'll like convert in English also. Amar proshno ta apnar kache. Apni ekbar bolechilen. Ha, ap ekbar bolethe ki ek particular community aaj itna eligible hai ki unka story kisi aur community ko likhna का ज़रूरत नहीं है, खुद लिखेंगे। रिफ्यूजी हो गया, दलित हो गया, वो खुद का इतना एलिजिबल हो रहा है आज का डेट पे, है ना, तो वो खुद का हिस्ट्री खुद ही लिख रहा है। आपको लगता है कि ये सेकेंड जनरेशन ऑफ अभ्युत्थानीय रेनेसांस है, जब फर्स्ट जनरेशन रेनेसांस में संथाल विद्रोह हुआ था, हुल विद्रोह हुआ था, आज के जनरेशन में ऐसा हो रहा है लोग लिख के कर रहे हैं, तो आपको लगता है कि लिख के सेकेंड जनरेशन ऑफ रेनेसांस हो सकता है कंपेयर टू फर्स्ट जनरेशन जब लोग लाइक तलवार ये सब उठा लेते, आपको क्या लगता है कि पॉसिबल है कि नहीं आप आज के डेट पे? सवाल बहुत बड़ी कठिन। नागभूषण पटनायक जी ने एक बात बोले थे कि ये समुद्र में जो लहर होता है ना, लहर क्यों होता है तो भाग निकलता है, समुद्र में लहर होता है तो भाग निकलता है, समाज में जब लहर होता है तो ये भाग जो है वो कवि शिल्पी साहित्यिक ये निकल जाता है। हमारे लेखन उन समाज द्वारा प्रभावित है और हम चाहते हैं कि लिख के भी हम समाज को दोनों के हाथ पकड़ के चल रहा है, कोई आगे नहीं कोई पीछे नहीं। समाज में अगर लार ना रहे, उतावर ना रहे, तो लेखक का जो है लिखनी जो है वो धीरे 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 वो भी उन सुफल को प्रसव करना छोड़ दे। इसके लिए क्या है, हम लोग को निरंतर प्रयास, हम सचेतन हैं, हम अंधे नहीं हैं, हम समाज को जान रहे हैं, बारीकी से परख रहे हैं, उसको जान रहे हैं, हमको जो सही लग रहा हम उसको आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। बड़े बड़े बुद्धिजीवियों जो है लेखक जो है उनके साथ मेरे को तो तुलना ना करे तो मैं उन साहित्यकारों में नहीं हूं। एक बार हमको पाटना में पूछा गया था, वो दैनिक जागरण पत्रिका में आया था, इसलिए बोलने की बजाय मैं हिचकिचाऊंगा नहीं। हमको पूछा गया था आप क्यों लिखते हो, सचमुच हम क्यों लिखते हैं, लेखन का काम तो हमारा नहीं, क्यों हम लिखते हैं? हमने कहा था कि हमारे को कत्ल करने की इच्छा करता है, अगर हम कत्ल कर सकते तो हम लिखते नहीं। चुप गया था सब लोग, क्या हो रहा कत्ल, और वो भी बिहार सरकार का सरकार द्वारा कार्यक्रम और उस पर आकर के मंच पे बैठ के कोई बोल रहा हम कत्ल करेंगे, कत्ल करेंगे पर बोलने का मतलब गर्दन में मार देंगे इसको, ऐसा नहीं। आप सोच लीजिए फुटपाथ में एक माँ रहते हैं, बहुत ही गरीब बेचारा का
रहने का कोई घर नहीं है, छोटी सी बच्चा 3 साल 4 साल 5 साल उम्र, बच्चा हमारा भूखा है, सुता दिया माँ और बाजू का मगर में चला गया, बर्तन बर्तन मल के धोके और वहीं से 2-4 रोटी उसको मिल जाएगा, लाएगा अपने बच्चे को खिलाएगा। उन छोटी सी बच्चे के उम्र में 4, 5, 6, 8 दरिंदे टूट पड़ते हैं। अगर उस बच्चे के पास उस माँ के पास मकान होता तो ऐसा नहीं होता, ऐसा इसलिए हुआ कि वो असुरक्षित उन फुटपाथ में पड़े रहते। कई बार हुए घटना, मैं बोल रहा हूं लिख लीजिए, अगर मेरे सामने ऐसे छोटे किसी बच्चे के ऊपर में, छोटी भी नहीं कोई महिला के ऊपर में कोई दरिंदा ऐसे टूट पर जा रहा है, उसको मेरे सामने अगर हो जाए काट डालूंगा सर। अभी अभी नेपाल से दादाजी मालूम है, सब लोग लाते हैं बीन वगैरह ये वो, मैं कुकड़ा कुकली खरीद के लाया पूछिए दादाजी से, और वो अभी तक खून में चुभोया नहीं। एक दरिंदा ऐसा अगर मिल जाए ना सचमुच मारूंगा उसको, क्षमा नहीं, ये मैं कर नहीं सकता, इसके लिए मैं लिखता हूं। और मैं चाहता हूं कि मेरे जो गुस्सा इन दरिंदों के ऊपर है, इस तरह के दरिंदों अभी गिना सकते हैं आप, लेकिन टाइम नहीं, घटना टाइम नहीं, तो जाने वाला ही है, 6 मिनट बचा है। इस तरह कई तरह अभी बोलिए तो आप, पानी का बात ही छोड़िए, एक महिला उनके पेट में बच्चा था, इतनी सी अपराध के पीट पीट के उसको मार दिया गया है ना, आया ना पेपर में बात। हम इंसान, तुम भी इंसान, तुम जिन धर्म को मानते हो हम भी उन धर्म को मानते हैं, तुम हमको छोके अभी नहाओगे, कुत्ता छोके तुम नहीं नहाओगे, हमको छोके इतना घिनौना तुम हमको समझते हो, तो हम तुम्हारे ऊपर उतना ही घिना देखना चाहते हैं। तब जब जंग होगा तो पेन नहीं, हम और कुछ उठाएंगे। इसके लिए हमारे गुस्सा को हम हमारे जैसे दुखी लोग, उन 40 करोड़ लोग जो भूखे मरने के लिए पड़े हैं, उन तक पहुंचाना चाहते हैं और यही उनको बोलना चाहते हैं, मरना तो है ही तो लड़के मार, कुत्ता जैसे जीके क्या करेगा, शेर जैसा लड़ और मर। थैंक यू। यस सर, आपने अपने भाषण में लास्ट में कहा था एक नया जंग शुरू होना चाहिए, मैं आपके साथ, लेकिन कहाँ से शुरू करें ये जंग? आज 7 महीना पहले हम लोगों ने एक नया पार्लियामेंट को, 7 महीना पहले हम लोगों ने एक नया पार्लियामेंट को चुनकर दिल्ली भेजा, वहां बैठे हुए लोगों में 43% क्रिमिनल्स बैठा हुआ है, उनसे झगड़ा शुरू करें या बच्चों से शुरू, कहां से शुरू करें, कैसे शुरू करें बताइए। भारत को नए ढंग से रास्ता दिखाने के लिए आपने जग, ठीक है मैं आपके साथ हूं, लेकिन कहां से शुरू करें, कैसे करें बताइए। हमारा उम्र, हालांकि मैं सरकारी नौकरी करता हूं तो उसके लिए कुछ कागजात इधर उधर, तो अभी तक तो नौकरी करने के लगे तो 60 नहीं हुआ, हम लोग तो जी लिए जिंदगी, हम लोग इस इन अन्याय को, अभी जो पार्लियामेंट में आधा जो दुष्कृति चुन कर दिए गए, हमने वोट उनको नहीं दिया, हम तो नोएडा वाले हैं, तो हम अपने को अपराधी नहीं मानते, हम तो नोएडा में छप पाए, हम तो उनको वोट दिए नहीं, आपने दिया, आपको तय करना है, हम तो गए, आप तो नौजवान हो, आपको तो लंबे समय तक जीना है इस देश में, आप इन अवस्था के अंदर, व्यवस्था के अंदर जीना चाहते हो तो ठीक है जी लो, हमें क्या, हम तो गए, और ना जीना चाहते हो तो लड़ाई तो आप करोगे, तो रास्ता तो आप, शस्त्र तो आपको चुनना पड़ेगा। हम नामचक उसे लड़े तो आप भी नामचक उसे लड़ोगे, आप तलवार भी पसंद कर सकते हो, आप भल्ला भी, आप किससे लड़ोगे, किससे लड़ने का आप सक्षम हो वो आप तय करो। ये व्यवस्था सबसे पहले तो इन बात को स्वीकार करो कि ये व्यवस्था इंसान के जीने के लायक है।
है या नहीं, अगर है ठीक है आपको सलाम, नहीं है तो आपको और दो सलाम। और जब तक हम लोग हैं हमारे आपके साथ, आप जब तक हो हम लोग लंगड़ा पाव लेकर के जितना देर तक आपके साथ हम चल सकते हैं बिल्कुल चलेंगे। लेकिन दुनिया तो आपका है, हम तो जाने वाले हैं थोड़ी दिन, आप लोग तो है तो कैसे लड़ोगे, चुनाव में लड़ोगे या चुनाव बहिष्कार करके लड़ोगे, किस तरह लड़ोगे वो आप जानो। इन लोगों को चुन के आपने क्यों भेजा, वोट आपने क्यों दिया, इनको खिलाफ अभी तक एक भयंकर प्रतिवाद क्यों नहीं छिड़ा गया देश भर में, मान क्यों लिया आपने? तो आपने अगर मान लिया, एक बहुत बड़ा दार्शनिक उन्होंने कहा कि देश के लोगों को उस तरह शासन मिलता है जिस तरह शासन की वो योग्य है। आप जिस तरह शासन के योग्य हो वही शासन आपको मिला। अपने को काबिल बनाओ, अपने को योग्य बनाओ, फिर आपका नया शासन आएगा, आप तो चुनने वाले हो ना, है ना। गलती तो अभी ये बोलना नहीं चाहिए था, फिर भी तो बोलना पड़ता ही है। ट्रेन रिजर्वेशन आ रहे हैं, टट्टी में जो डब्बा उसको चेन से बांधना पड़ता है, नहीं तो वो साला चोरा के ले जाएगा। क्या हम कहां पहुंचे? अभी हम नीरव मोदी और विजय माल्य को बोलेंगे, हम टट्टी वाला डब्बा को छोड़ने वाला नहीं है, उसको चेन से बांधना पड़ता है। बस में हम उठे गोरिया से जाना है न्यू टाउन, 14 रुपया भाड़ा, उतरने समय कंडक्टर के हाथ में 10 रुपया थमाए, हम निकल गए 4 रुपया बचा लिए। तो क्या करेंगे हम लोग? जिस तरह शासन चाहा, जिस तरह व्यक्ति हम है, हमको ही मिल रहा। और हम अगर इसके विरोध में खड़ा हो जाए, हम खुद को सुधारे, हम ना तो वो नहीं बोलेंगे हम ना खाएंगे ना खाने देंगे, क्योंकि वो जो बोला था वो उल्टा कर दिया किसी को खाने नहीं दिए, खुद खा लिए। हम अन्याय सहन करेंगे नहीं, खुद करेंगे नहीं और किसी को करने भी नहीं देंगे, ये जब तक नहीं होगा। और चलते आप दादाजी, आप जब रास्ते में निकलोगे आपका पैर रास्ता खुद चुन लेगा, रास्ता आपको बना हुआ रास्ता आपको बुलाएगा नहीं, आप चलते चलते रास्ता बना लोगे, किस रास्ते में जाना है आप खुद समझ लोगे, क्योंकि आप इंसान हो, है ना। हुआ? और एनी अदर क्वेश्चन? यस एट द बैक। व्यापारी जी, मेरा सवाल ये था कि आप कह रहे थे कि जिस तरह की सरकार हम डिजर्व करते हैं वो हमें मिलता है, और नौजवानों को खुद अपना रास्ता चुनना चाहिए। लेकिन एक जैसे अभी वाकया हुआ बैंगलोर में ही, जहाँ पर एक लड़की खड़ी हुई, उसने कुछ नारा लगाया, पता नहीं आपने देखा कि नहीं, कि पाकिस्तान जिंदाबाद कहा, फिर उसके बाद हिंदुस्तान जिंदाबाद भी कहा, पर वो जो दूसरे कहने से पहले उसको अरेस्ट कर दिया गया है और सेडिशन के चार्जेस लग गए हैं। तो अभी जो हमारे जो देश के ये राज्य के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा कि सिर्फ इतना ही नहीं, नक्सलवादियों के साथ उसका संबंध है, शी हैज़ अ कनेक्शन विद द नक्सल्स। तो ये जो अभी देश का फिलहाल माहौल बना हुआ है कि हर चीज़ पे ये सेडिशन का जो लग जाता है, तो मुझे मेरे ख्याल से मतलब मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो पावर इम्बैलेंस है, अगर कोई नौजवान सोचे भी कि हाँ मुझे अपना वहाँ पर बात रखनी है, पर किसी भी बात पे सेडिशन लगने का जो खतरा जो मंडराता रहता है ना, तो इस तरह का जो माहौल है वो बड़ा ही मुश्किल है। जैसे अभी कोई छात्र हो, पूरा का पूरा जिंदगी आगे है, तो कैसे इस माहौल में कैसे जिया जाए अपने आंदोलन को जिंदा रखते हुए, और अपने जो भी व्यक्त करना चाहे उसे रखते हुए, कैसे मतलब ये रास्ता तय करने का कुछ आपके पास जैसे टिप्स कहते हैं ना, तो ऐसा कुछ है आपके पास? नहीं, मैं तो टिप्स देने वाला हूँ, आपका रास्ता आपको चुनना है। लेकिन वो जो पाकिस्तान जिंदाबाद नारे लगाए, बाद में उन्होंने उनको किसने भेजा, क्यों भेजा,
आप लोगों को मालूम होगा थोड़ी देर पहले ही हमने बताया था, बोलते बोलते हम रुक गए थे हम, कि हमको जो दिखना चाहिए वो हम दिख नहीं पाते, हमको जो दिखाया जाता है वो हम दिखते हैं। अभी इस देश में खाद्य, वस्त्र, शिक्षा, वासस्थान, चिकित्सा, तमाम समस्त हर चीजों की महंगाई इतना ऊंचा हो गया, गैस के दाम काली का परसों ही डेढ़, किसी तरफ आप मत देखो, नए नए समस्या में डाल दिया जा रहा हमको, ताकि उसी में आप उलझे रहो, बेरोजगारी समस्या चारों तरफ। हम उनकी जो कौशल है, चालाकी है, उसके सामने अपना नया जो बुद्धि दिमाग वो हम लगा नहीं पाए, इसलिए बार बार हम परस्त हुए। अभी हम यहां बैठे हैं, क्या अचानक क्या हमारे अंदर ऐसा आएगा कि हम पाकिस्तान जिंदाबाद नारे लगा देंगे? जरूरत क्या है? क्योंकि एक विभाजन हिंदू और मुसलमान, पाकिस्तान और भारत, ये सब करने के लिए, क्योंकि इसको करके किसी को स्वार्थ का रोटी सेका जा रहा, लोग चाह रहे हैं कि आपस में उलझा रहे हैं, और उनके जो दिमाग है उन दिमाग के साथ हमारे जो हम दिमाग की लड़ाई में टिक नहीं पा रहे, तभी तो हमारी स्थिति आज ऐसा हुआ है। हम सोचते नहीं कुछ कि वो राम मंदिर हो जाएगा तो हमारे क्या बेरोजगारी मिट जाएगा, वहाँ 370 धारा खत्म हो जाएगा तो क्या हमारे महंगाई कम हो जाएगा, हम जिस घर जहाँ रहते हैं वो बाजू में कुछ लोग ईटा ढोते फैन चलाते हैं, बैठे 370 धारा, कश्मीर का लड़की शादी करेगा, कश्मीर की कली नाम का एक फिल्म आया था, कश्मीर का लड़की वो कूद रहा कश्मीर, अरे तेरा तू साला एक अपील खरीदने लायक नहीं है, वो कश्मीर की लड़की उलझा दे, लोगों को पागल बना दे रहा है ना, लोग पागल होना चाह रहे हैं। तो हम लोग सोचते नहीं है, इसके लिए क्या है हम लोग को उल्टा सीधा इधर उधर भटका रहे हैं, लोग हम लोग भटक रहे हैं, वो भटका रहे हैं, क्या करें? एनी अदर क्वेश्चंस? हाँ कोई बात नहीं, अगर है किसी के पास सवाल तो नहीं, यही लास्ट है मेरे ख्याल से। और भी सवाल है किसी के पास? आप वो एक चीज बताइए मनोरंजन दा बिफोर वी एंड, कि आज 2020 में ये जो दलित जो थे उनके बारे में ये लोग सोचते थे कि अछूत है, आज परिस्थिति क्या है? हम तो बंगाल से आए, बंगाल के बारे में बोलेंगे, यूपी और बिहार और ये सब जिस तरह छुआछूत यूपी बिहार में है, हमारे बंगाल में उस तरह नहीं है, नहीं है, है लेकिन दूसरी तरह है। कैसा? हमारे बंगाल में विभाजन हुआ भद्रलोक और छोटलोक, भद्रलोक श्रेणी में जो लोग गुना जाएगा, 100 आप गिनेंगे उसमें 10 मिल जाएगा आपको दलित में से और 90 मिल जाएगा ऊंची जाति में से, छोटलोक में जो गिना जाएगा उसमें 90 मिलेगा आपको नीची जाति से, 10 मिल जाएगा ऊंची जाति के लोग। ये जो भद्रलोक जो है इनकी एक आपसी लड़ाई है, मान लीजिए किसी यूनिवर्सिटी में 100 प्राध्यापक, उसमें 90 है ऊंची जाति का, 10 है नीची जाति का, इन 90 और 10 में एक लड़ाई है, क्योंकि इन 10 को उन 90 से वो सम्मान वो इज्जत नहीं मिल रहा जो मिलने का वो सोचते हैं, तो बोलते हैं हम नीची जाति का है इसके लिए हमको ऊंची जाति वाले जो अपमान करते हैं प्रताड़ित करते हैं। लेकिन उन 100 भद्रलोक जब एक जगह भद्रलोक के रूप में हाजिर हो जाता है तो ये जो नीचे का जो दलित लोग है, छोटे लोग जो है, नीची जाति का भद्रलोक और ऊंची जाति वो दोनों व्यवहार एक ही करते हैं। हमारे मां ऊंची जाति के घर में बर्तन मलते हैं और हमारे बेटी नीची जाति के घर में बर्तन मलते हैं, व्यवहार दो जगह से
एक ही मिलेगा। वो नीची जाति वाले, हम नीची जाति वाले, इसके लिए थोड़ा हम पर रहम दिखाएगा, थोड़ा तंखा ज्यादा देगा, थोड़ा जूठा और टूटा और फूटा और जला हुआ रोटी ना दे करके थोड़ा ऐसा नहीं होगा, वो भी वही देगा जो बाजू वाले घर में देते हैं। तो ये भद्र लोग और छोटे लोगों वाला ये समस्या जो है बंगाल में ये ज्यादा है। हम जो गरीब लोग हैं, इन वो जो ऊंची जाति का जो 10 और नीची जाति का जो 90, हम मिलजुल के एक साथ में रिक्शा चलाते हैं, मुटिया मजदूरी करते हैं, एक होटल में खाना खाते हैं, एक का खाना एक छीन के खाते हैं, कोई किसी को लड़ते झगड़ते नहीं है, हमारे कोई लड़ाई नहीं है। अब इन लड़ाई कहाँ शुरू होता है, इन दलित में से, इन नीची जातियों में से कोई उन ऊंची जातियों की बराबरी करने का चाहे, शिक्षा में, संस्कृति में, राजनीति में, आर्थिक क्षमता में, कोई भी अगर चाहेगा कि हम उन उच्च जाति का बराबरी करेंगे, उनकी बाजू वाला कुर्सी में जाके बैठेंगे, तब उसको रोक दिया जाएगा, तब उसको आगे बढ़ने नहीं दिया जाएगा। जितने उस पर हो सके करके वो लोग उसको पीछे ढकलने का प्रयास करेंगे। मनोरंजन व्यापारी दलित समाज में से है, लिख लिख करके पश्चिम बंगाल का बांग्ला एकेडमी अवार्ड, रविंद्र स्मृति अवार्ड, बांग्ला का बाहर से दी हिंदू अवार्ड, गेटवे लिट प्रेस राइटर ऑफ द ईयर, अभी अभी पुणे से भी एक उनको क्या क्या तो मिला, वो सब अपने जगह। अभी भी वो एक स्कूल में बर्तन मलता है, खाना बनाता है। आज तक हजारों बार बोलने के बावजूद पहले वाला सरकार भी और अभी दीदी का सरकार भी, किसी सरकार भी इतने उस पर रहम नहीं किया कि तुम बेटा उन चूल्हा के सामने से हट करके थोड़ा हल्का काम करो और लिखो, क्योंकि वो नीची जाति का है, उसको आगे बढ़ने नहीं दिया जाएगा। जीता जागता उदाहरण आपके सामने है। तो इस तरह बंगाल में जातिवाद चलता है। आप जब पढ़ना शुरू करें, आपको सबसे ज़्यादा पसंदीदा या फिर ऐसे कौन से, मेरे दोस्त ने एक ट्रांसलेशन दिया, सॉरी, अनुप्रेरणा दिया आपको, इंस्पिरेशन से? एक नहीं, चार, चार से हम प्रभावित हुए और चाहा उन चारों को, उन चारों से कुछ सीखूं, हालांकि सीख नहीं पाए। पहले तो महाश्री देवी, उनका जो क्रोध, महाश्री देवी का जो क्रोध, हम चाहे कि उनका जैसे क्रोध हमें भी हो। उनका इसलिए क्रोध था कि उन्होंने देखा कि कुछ लोगों, मुट्ठी भर लोग, लाखों करोड़ों लोगों के ऊपर, जीवन के ऊपर में किस तरह अत्याचार करते हैं, इसके लिए वो क्रोधी हुए। सूर्य समान अनल और निर्माण क्रोध, किसी ने उनको कहा, वो क्रोध उनसे सीखा। समरेश बसु, समरेश बसु का हृदय, हर कैरेक्टर साथ उनका हृदय जुड़ जाता था, उन हर कैरेक्टर को चित्रण दिल से किया, हर कैरेक्टर के अंदर वो खुद समा गए, इस तरह उसको प्यार से निर्माण किया, हर कैरेक्टर छोटे से छोटे, बड़े से बड़े। हम उनसे वो सीखना चाह रहे थे। जाजावर दिल्ली यूनिवर्सिटी का अध्यापक है, उनका बिना मुखबंध नाम रहा, उनसे शब्द कैसे, लेखन के क्षेत्र में शब्द को कैसे व्यवहार किया जाता है, एक शब्द को आउट और एक शब्द के साथ माला का जैसे पिरोया गया, आपको पूरा उपन्यास पढ़ने के बाद में लगेगा कि एक कविता हमने पढ़ा। दृष्टिपात हमने चाहा था कि उनके जैसे, उनसे उन शब्दों को सीखूं। और एक हिंदी का साहित्यकार है जिनका नाम है श्रीलाल शुक्ला, अभी उन्होंने तो गुजर गए, उनका राम दरबड़ी, श्रीलाल शुक्ला का देखने का नजरिया,
हर चीज देखने का एक एक नजरिया होता है, उनका देखने का जो तीर तरीका, उनको बोलने का जो तीर तरीका, हमको लगेगा कि उल्टा है लेकिन उनको लगा ये सही है, इस तरह बोला। जैसे उदाहरण के तौर पर आप लोगों ने पढ़ा अंतर पढ़ी, फिर पढ़ा पढ़ लीजिएगा एक बार हिंदी। जैसे एक लड़का, पढ़ना लिखना बहुत पसंद करते हैं, एक लड़का पढ़ना लिखना बहुत पसंद करते हैं, खास करके क्लास 9 में। इसके लिए पिछले 3 साल से उसी क्लास में पढ़ रहा, ठीक है। एक लड़की, माँ बाप का बात बड़ी अच्छी मानते हैं, माँ बाप जो भी बोले वो सुनते हैं, वो बोले दरवाजा खोल के माँ बाप ने कहा बाहर में मत जाया करो, क्योंकि बाहर में बहुत बूढ़े लोग रहते हैं, मत जाओ। वो कभी दरवाजा खोल के, माँ बाप की बात माना, कभी दरवाजा खोल करके बाहर की तरफ नहीं गए, वो एक छत से दूसरे तरफ की तरफ। तो ये भी मैं सीखने का, लेकिन हो नहीं पाया। Any other questions? Okay, yes. Sir, आपको लगता है कि आपका जो language था, आपने जो पहले सीखा, वो language कौन सी थी जो आपने जो language आपको सीखने को पहले सिखाया गया जेल में, वो language कौन सी थी? फिर आपने जब book लिखना शुरू किया, आपको कभी ऐसा लगा कि आज के ज़माने में और जेल का राइटर बन सकूं, बाहर का नहीं। जेल में राइटर का काम वो उसको मिलता है जो थोड़े पढ़े लिखे मुलजिम को, किसी को कोर्ट जाना है तो नाम पकड़ के बुलाते हैं, किसी को इंटरव्यू है, किसी को खलास हो गया, वो कम पढ़े लिखे इतना भर पढ़ लेता है, उसको राइटर का काम मिलता है। और मेरे को जेल में बहुत लंबे समय पढ़ा लिखा हूँ नहीं तो चौका में डाल देगा, बड़े बड़े टैग, बड़े बड़े बोड़ा गोदाम में डाल देगा, बड़े बड़े बोड़ा ढोना पड़ेगा, कष्टदायक काम है। तो मैं चाह रहा था कि पढ़ के इतना बनूँ कि जेल का राइटर बनूँ, लेकिन बुरा किस्मत में वहाँ नहीं बन पाए, बाहर का बन गए। तो हालांकि बात दोनों एक ही है, वहाँ पर वो भी जो था यहाँ भी एक ही है। अभी हिंदी अंग्रेजी में लिख पाऊँ ना पाऊँ, क्योंकि दादाजी जैसे लोग हैं हमारे लेख को तो ट्रांसलेट आप कर ही रहा, तो हमको क्या जरूरत है अंग्रेजी। लेकिन कभी कभी जैसे केरल में चले गए, अभी वहाँ जा करके ना तो हिंदी समझते ना हम उनकी भाषा, तो थोड़ा तो अगर अंग्रेजी थोड़ा सीखते तो और ज़्यादातर लोगों के साथ हम बातचीत कर पाते, अपने बात उन तक पहुंचा पाते, तो इसके लिए थोड़ा दुख होता है। तो अभी ये भी सोचता हूँ कि मेरे जो लेखन है वो एकदम शुद्ध है, उसमें आप अंग्रेजी पाएंगे नहीं, ये हमारा अनपढ़ होने का फायदा हुआ। अगर हम अंग्रेजी सीख जाएंगे तो उसके अंदर जो है वो अंग्रेजी, तो फिर मेरे भाषा का शुद्धता जो है वो नहीं रहेगा, इसके लिए ना सीखा तो ठीक है। कि जो जीजीवी शब्द है जीने का तमन्ना, एक एक दिन ऐसा आएगा मनोरंजन व्यापारी के साथ समर्थक हो जाएगा, हाँ तो इसके बारे में बोलिए। एक 24 घंटा ऑनर समारोह उसको, हाँ वो भी नहीं बोल पाया रे, एक पुरस्कार तो हमको वो भी अभी गिन रहा था, 60 हुआ कुल मिला के छोटे बड़े मिला करके, वो 24 घंटा ऑनर समारोह भी बंगला से मिला था। तो उस समय हमने कहा था कि बाहर में एक मशहूर गाना है धर्मा धर्म होलो कुदंड स्वरूप, तो कुदंड शब्द जो है जिन्होंने लिखा था उन्होंने कुदारी समझ करके लिखा था, कुदाल जो होता है ना कुदारी वही सोच के लिखा था, लेकिन कुदंड शब्द का अर्थ होता है हाल, हाल वही होता है। अब वहां अगर हाल हो जाए वो शब्द तो गाना का जो है वो अंगहानि हो जाता है, गुदाल होगा तो वो सही बैठेगा शब्द वहाँ, पूरा गाना में जिस तरह उन्होंने वो शब्द को प्रयोग किया।
अब परंपरा जिस शब्दकारों ने बैठ के बोला क्या किया जाए, इन शब्द को तो बदला नहीं जा सकता, और हाल से नंगल से जो काम किया जाता वो जो बोलना चाह रहा वो तो होगा नहीं, तो क्या किया जाए। तो बोला आज से ऐसा होगा, ये कुदन सबका हल भी होगा और कुदारी भी होगा, तो वो गाना बच गया। अब ये जीजी विशा जो शब्द है जीने की तमन्ना, अभी अभी थोड़ी देर पहले बोला हम आप लोगों को, घूम फिर के आप लोग वहीं जगह आ रहे हैं कि कुछ शब्द को देखा भी जाता। एक लड़ाई हमने लड़ा, हमारे किस्मत मजबूर किया, उस लड़ाई में हमको ढकेला, हमने हार माना नहीं, हमने एक लड़ाई लड़ा, लड़ के हर चीज जगह हमने पहुंचा। जीने की तमन्ना, आज तो मैं जिस तरह जी रहा हूं आपको देख के नहीं लग रहा कि ये जीजी भी समय हूं। जीने की तमन्ना अगर चेहरा पा जाता, कुछ मूर्ति उसका बन जाता तो मेरे जैसा बन जाता, पता कि नहीं। तो उसी बात को हमने कहा कि थोड़ी दिन बाद में बच्चे बाप पिताजी से पूछेगा कि जीजी विषय का अर्थ क्या है, उन्होंने कहा जीजी विषय का अर्थ यही है मनोरंजन व्यापारी देखो जीना है सफर में, तो वो हमने कहा। बस आप इसको मान सकते हैं, नहीं मान सकते आपका इच्छा। So, two of his books are available outside, right? The shop's still open. Interrogating My Chandal Life is his autobiography, where you'll get many more of the stories that he told us about. And the first novel that's been translated, Gunpowder in the Air, that's from his experiences in jail. Both are available. Thank you, Manoranjan da, dhanyavad. Thank you, everyone. Sabko dhanyavad, aap log itna der se humko jhela. Aur Dada Arunava Sinha ji, और जिन्होंने हमको यहाँ बुलाया, सबको हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने इतना बड़ा मंच दिया और आगे भी देते रहे, ये ठीक। धन्यवाद सबको।